तो देखा होगा कि हमारा पंखा जो है वो कैसे आवाज़ कर रहा है। और अगर आपका भी पंखा ऐसे आवाज़ करता है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आइए इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं टेक संजू बाबा। तो अगर आपका भी पंखा ऐसे आवाज़ करता है तो उसको कैसे उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी आपको। तो ये सिर्फ हमारी वायरिंग और हो सकता है धुरे का प्रॉब्लम हो, दो ही चीज़ का प्रॉब्लम हो सकता है इसके अंदर। अगर हमारा फ़ैन जो है आवाज़ कर रहा है तो सिर्फ दो चीज़ का प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। तो उसके लिए हमको सबसे पहले हमारे पंखे को जो है पूरा ओपन करना पड़ेगा, खोलना पड़ेगा, और उसके बाद ही पता चल पाएगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, वायरिंग की प्रॉब्लम है या फिर इसके धुरे का प्रॉब्लम है। जो भी प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करेंगे और पंखे को एकदम ठीक करेंगे, पहले की तरीके जैसे पहले चल रहा था वैसे ही चलाएंगे। तो वीडियो में अगर नए हैं आप मेरे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफिकेशन जाए और कोई भी वीडियो मिस ना करें आप। अगर आप सीखना चाहते हैं तो स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें, और वन बाय वन मैं जैसे ही खोल रहा हूँ इसको खोलूँगा और उसके बाद लगा के फिर दिखाऊँगा। तो कैसे इसको करना है पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो याद रखें, अगर कनेक्शन आप देखिए जैसे भी कनेक्शन है, या तो याद रखें इसको कि कैसे कनेक्शन थे। अगर नहीं आता है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल टेक संजू बाबा में जाके वीडियो देख सकते हैं। कई सारी वीडियो पड़ी हुई हैं, काफ़ी वीडियो पड़ी हुई हैं जो कि कनेक्शन के माध्यम की हैं, कि कैसे कनेक्शन इसको करना है, कैसे फिट करना है, कैपेसिटर किस वायर में लगाना है और किस वायर पर सीधा पंखा चलेगा, किस वायर पर उल्टा चलेगा। नॉर्मल तरीके पर कनेक्शन जो होते हैं हमारे सेम होते हैं। कोयल के अंदर से 4 वायर निकल के आती हैं, 2 कॉमन कर दी जाती हैं, लाल और काली कलर की जो वायर होती हैं उनको कॉमन कर देते हैं, और बाकी 2 बची वायर उनमें कैपेसिटर को हम लगाते हैं, और रेड कलर की वायर में हमको चलाना होता है जो कि हमारी रनिंग की कॉयल होती है। रनिंग की कॉयल में हमको चलाना पड़ता है, स्टार्टिंग की कॉयल में हम लोड नहीं देंगे, वरना पंखा जो है अंदर की कॉयल जलाएगा। तो देखिए हमने इसको निकाल लिया है और वायरिंग को निकाल लेंगे बाहर। तो हमको समझ आ गया है इसकी वायरिंग में प्रॉब्लम है। जो वायरिंग है वो आवाज़ करने लगी हैं, शायद सूख गई हैं, ख़राब हो चुकी हैं वायरिंग। तो देखिए वायरिंग का साइज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोनों वायरिंग का जो साइज़ है 6200 और 6000, ये 2 साइज़ होते हैं। इनको ही हमको इसमें लगाना है, और लगाने का तरीका जो होता है वो भी आप सीख लीजिए, क्योंकि जब भी हम कभी पल्ले के अंदर वायरिंग को ठोक देते हैं, लगा देते हैं, उसके ऊपर से धुरा बैठालते हैं तो वायरिंग जो है हमारी ख़राब हो जाती है, क्योंकि उसमें चोट जो है वो ज़्यादा लग जाती है इस वजह से। तो देखिए ये हमारा धुरा है, इसमें बैठालेंगे कैसे। तो सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम धुरे के ऊपर जो है वायरिंग को रख के उसके बाद हथौड़ी की मदद से ठोके, तब तो वायरिंग हमारी जो है सही सलामत धुरे में बैठ जाएगी। अगर हम पल्ले के अंदर रख के वायरिंग को ठोकेंगे तो वायरिंग का जो बीच वाला हिस्सा होता है उसमें चोट ज़्यादा लगती है, और वायरिंग जो हमारी क्रैक हो जाती है, हल्की हल्की टेढ़ी हो जाती है, जिससे वायरिंग जो है पहले की तरह फिर से आवाज़ करने लगेगी, और वायरिंग नई होने के बावजूद भी आवाज़ वैसे ही आएगी। तो इसका सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि आप इस धुरे के ऊपर रख के बीच वाले हिस्से में ही चोट मारें, साइड वाले हिस्से पे चोट नहीं मारनी है। अगर साइड वाले हिस्से पे चोट ज़्यादा लग जाएगी तो हमारी वायरिंग जो है आवाज़ करना फिर से स्टार्ट कर देगी। तो देखिए हमने वायरिंग को चेंज कर दिया है, एकदम प्रॉपर चल रही है वायरिंग। अभी न तो खरखराहट की आवाज़ आ रही है और ना ही ये डगमगा रही है। तो इस पल्ले में कभी लगा के हमको वायरिंग को जो है नहीं ठोकना है, हमको सिर्फ़ और सिर्फ इसी धुरा के अंदर लगा के ही ठोकना है। तो हम दोनों वायरिंग को लगा लेते हैं। तो देखिए हमने दोनों वायरिंग को लगा लिया है। अभी इसकी फ़िट करने की बारी आती है। तो जिस तरीके से हमने निकाला था वैसे ही पंखे को फ़िट कर देंगे। तो जब तक मैं फ़िट कर दे रहा हूँ, आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें, ताकि मेरा मोटिवेशन जो है वो बना रहे, क्योंकि आपके एक लाइक से मेरा जो है मोटिवेशन थोड़ा सा बना रहता है। और अगर वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो तब तक मैं इसको फ़िट कर लेता हूँ।
खुशियाँ है छाई जब से तू घर आई, तूने जिंदगी सजाई माहिरा। हीर ये हमारी सारे जग से है नारी, तू है परियों सी प्यारी माहिरा। खुशियाँ है छाई जब से तू घर आई, तूने जिंदगी सजाई माहिरा। हीर ये हमारी सारे जग से है नारी, तू है परियों सी प्यारी माहिरा। खुशियाँ है छाई। तो देखिए दोस्तों, हमने पंखे को जो है फिट कर दिया है और कनेक्शन कर दिए हैं। जैसे कनेक्शन पहले करने थे हमको, और जैसे ही फेस में वैसे ही सेम कनेक्शन कर दिया है। और अब बारी आती है इसको बांध के चलाने की। तो मैं चला के आपको दिखाता हूँ और इसकी आवाज़ सुनाता हूँ कि ये अब कैसा चल रहा है। तो इसको प्रॉपर टेप लगा के लॉक करेंगे, बंद करेंगे, ताकि इसमें करंट जो है वो बाहर ना आए और किसी को झटका ना लगे। तो इसके सारे पेंच जितने भी हैं उनको अच्छे से टाइट कर देंगे और पंखुड़ी लगा के पहले चला के देखते हैं, और उसके बाद हम जाल को फिट करेंगे। तो पहले जो है लगा के देख लेते हैं इसको कि अभी कैसा चल रहा है पंखा। तो मैं पंखुड़ी को लगा दे। तो देखिए पंखा जो है बन के रेडी हो गया है। अभी बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा, आप देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।